Welcome, knowledge seekers, to E for Education, your digital gateway to ACE competitive exams. Today, we delve into the intricate web of economics, focusing on the pulsating economy of Pakistan, a critical subject for the newly announced KPPSC's Provincial Planning Services exams. In this Pericla series, we'll discuss the crucial concepts of economics and their applications in an economy. So gear up for this enlightening journey. Remember, knowledge multiplies when shared. So like this video, subscribe to our channel and hit that bell icon. Stay updated, stay ahead. Hey everybody, welcome back to E for Education. I hope you guys are doing well today. The topic which we are going to discuss today is theory of firm. And in this particular video, it may become its first part. This particular video become its the first part of the theory of firm because pata nahi chalta ki ye agar ye topic kuch iska content zyada hai kuch ye lambi hai aasan sa topic hai lekin ho sakta hai ki thoda sa iska durania zyada ho jaye to main based on that particular time ho sakta hai ki main isko do hisson mein taqseem kar lu so isliye aap logon se ye request hai ki is topic ko bade gaur se sunen aur inshaallah aap logon ko ye clear ho jayega sabse pehle dekh lete hain introduction ठीक है जी. इंट्रोडक्शन देखने के लिए देखें हम लोग एक बिग कैनवस पहले क्रिएट करते हैं. ठीक है जी. कोई भी टॉपिक पढ़ने से पहले आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि आप लोग वो टॉपिक पढ़ क्यों रहे हैं और वो टॉपिक है क्या. ठीक है. एज यू ऑल नो स्पेशली दोस्त जिन्होंने प्लेलिस्ट की हर एक वीडियो को देखा है कि वी आर इन द मिडल ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स का जो सेक्शन है उसमें हम लोग हैं और ये जो थ्योरी है the theory of firm sort of thing is actually the micro economics. asal mein micro economics jo hai wo consumer behavior ko dekhta hai. okay, consumer like you and I. isi tarah jo firm owner ya store owner ya aapke paas koi dukandar aap use keh dein koi industrialist keh dein wo ye log jo hote hain jo suppliers hote hain ye bhi isi section mein hi aate hain. jaise ki aap jante जैसे फॉर एग्जांपल आप जाते हैं बाहर किसी मार्केट या मंडी में कोई चीज़ लेने के लिए वहाँ पर ऑन द बेसिस ऑफ द क्वालिटी एंड प्राइस आप चीज़ खरीदते हैं. इसी तरीके से आपको बेचने वाला सप्लायर या दुकानदार भी जो है वो भी इसी माइक्रो इकोनॉमिक्स में के एम्बिट में रहते हुए डिसाइड करता है कि आया जो प्राइस आप कोट कर रहे हैं किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए वो उसने आपको बेचनी भी है या नहीं. सो जो थ्योरी ऑफ फर्म है वो ये कहती है कि किस तरह से कोई सप्लायर किन फैक्टर्स को मद्देनजर रखते हुए आपको वो प्रोडक्ट्स किन प्राइसेस पर बेचेगा. राइट. सो थ्योरी ऑफ फर्म को थोड़ा सा और ज़्यादा डीपली डिग डाउन करते हैं. लाइक फॉर एग्जांपल आप जाते हैं पेशावर यूनिवर्सिटी रोड पर वहाँ पर एक खैबर चर्सी टिका रेस्टोरेंट है. दूसरा उसके साथ एडजेसेंट एक और होटल है मुझे अब उसका नाम भुला हुआ है लेकिन एक है नाम मुझे उसका याद है. सो लेट्स से कि वो शाहीन रेस्टोरेंट है. ओके सो आप जाते हैं एक हफ्ते अपने दोस्तों के साथ वहाँ पर और देखते हैं कि जी खैबर चर्सी वालों के रेट जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं. जब पिछले हफ्ते जब आप शाहीन वालों के पास गए थे तो उनके बड़े रीजनेबल रेट्स हैं. ठीक है जी. थे वहाँ पे. सो माइक्रो इकोनॉमिक्स ये कहेगी कि वेदर और नॉट बाय फ्रॉम चर्सी टिक्का. ठीक है. वेदर और नॉट चर्सी टिक्का शुड सेल दैट पर्टिकुलर डिश और could reduce the particular prices. ठीक है जी. वो जबकि थ्योरी ऑफ फर्म वुड से लेट्स गो इनटू इट कि भाई चलते हैं. ठीक है जी. देखते हैं कि इन्होंने इतनी अनी क्यों मचाई हुई है. मतलब उनसे डिस्कशन करो कि व्हाट वुड बी द परफेक्ट प्राइस ऑफ दैट पर्टिकुलर गुड और सर्विसेज. ओके विच इन टर्न वुड बी बेस्ड ऑन द थिंग्स लाइक जो उनकी प्रोडक्शन कॉस्ट होगी. ठीक है जी. देयर पर्सपेक्टिव रेवेन्यू होगा बिकॉज पैसा तो सब ने कमाना है. ठीक है. सो मिस्टर जॉसलिन जो हैं मिस्टर जॉसलिन ब्लिंक वो ये कहते हैं कि वी लुक at the different type of markets in which they operate and the nature of the competition in different markets. उसके ऊपर जो होगा. So they
So we can say that theory of firm is basically a theory or a combination of theories which explains or which attempt to explain how firms behave under different market conditions. Okay, so जो हमारी timeline बनेगी वो कुछ इस तरीके से बनेगी कि हम लोग सबसे पहले पहले introduction के बाद हम लोग देखेंगे कि ये जो basic structure है आपके पास, ठीक है जी, वो हम लोग देखेंगे, ठीक है, उसको हम लोग पढ़ेंगे कि जिसमें हमारे पास आ जाएगा कि जी प्रोडक्शन, फिर कॉस्ट, इसी तरीके से प्रोडक्शन हो गई, फिर कॉस्ट हो गई, उसको हम लोग देखेंगे, और रेवेन्यू को देखेंगे कि जी उन्होंने क्या रेवेन्यू जनरेट करना है, फिर हम लोग उसके प्रॉफिट को देखेंगे, ठीक है जी, ये चीज़ें। सेकेंडली हम लोग जो चीज़ इसमें देखेंगे वो ये होगा कि जी हम लोग देखते हैं कि जी हम लोग डिफरेंट केस स्टडीज़ पढ़ेंगे कि जो स्ट्रक्चर्स हमने पढ़े हैं लाइक प्रोडक्शन, कॉस्ट, रेवेन्यू, प्रॉफिट, ये जो हम लोगों ने पढ़े हैं उसको हम डिफरेंट मार्केट स्ट्रक्चर्स लाइक हमारे पास जो डिफरेंट मार्केट स्ट्रक्चर्स हैं, जैसे कि हमारे पास परफेक्ट कॉम्पिटिशन है, ठीक है, इसी तरीके से हमारे पास मोनोपोली होती है, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन होता है, और फिर हमारे पास क्या होता है, ओलिगोपोली होता है, जिसको इंडिया में ओलिगोपोली भी पढ़ा जाता है, सो ओलिगोपोली भी होता है। ओके, ये हमारे पास क्या होते हैं, डिफरेंट उसके स्ट्रक्चर्स होते हैं जिसकी ऊपर हम लोग देखते हैं, फिर आखिर में हम लोग उसको देखेंगे जी प्राइस डिस्क्रिमिनेशन कैसे करते हैं, ठीक है जी, ये चीज़ हो गया। सो परफेक्ट कंपटीशन, मोनोपोली, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन, ओलिगोपोली में देखेंगे इसको। अब एक छोटी सी बात मैं यहाँ पे कर देता हूँ, यहाँ पे देखिए हम लोगों ने अभी तक कंज्यूमर बिहेवियर पढ़ा, हमने डिमांड एंड सप्लाई को पढ़ा, ठीक है, नाउ जस्ट इमेजिन इन दोनों में क्या रिलेशन है। डिमांड एंड सप्लाई आपको बता रहा है कि प्राइस कैसे फिक्स की जाएगी, वो क्या मौका होगा कि कंज्यूमर कोई चीज़ लेना शुरू करेगा या फिर लेना छोड़ देगा, किसी फर्म को कब नुकसान होगा या कम फायदा होगा या फायदा ज्यादा होगा या ज्यादा नुकसान होगा या कम नुकसान होगा, ये चीज कंट्रैरली कंज्यूमर बिहेवियर बता रहा होता है कि कंज्यूमर कैसे बिहेव करेगा टू मैक्सिमाइज हिज और हर यूटिलिटी, ठीक है जी। जब ये दोनों कंज्यूम चीजें समझी जाएंगी तब आपको समझ आ जाएगा कि यार इकोनॉमिक्स जो है ना ये साइंस से ज्यादा एक फिलोसफी है बेसिकली, जिसमें आपने डिफरेंट डॉट्स को मिलाकर चलना है, ठीक है, एक लॉजिकल कंक्लूजन की तरफ। यही काम एडम स्मिथ ने किया, उसने पहले डिमांड एंड सप्लाई को देखा, फिर कंज्यूमर बिहेवियर को देखा, फिर उन दोनों को रिलेट करके देखा कि आपकी जो मार्केट्स हैं वो किस किस्म की होंगी या किस किस किस्म की हैं, ठीक है जी, और फिर वो मार्केट्स में बैठे बड़े बड़े जो हमारे मगरमच्छ हैं, या जो विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट सॉरी, जो हमारे बड़े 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 जो हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट्स हैं, ठीक है जी, वो डिसाइड करेंगे कि प्राइसिंग कैसे करनी चाहिए, और उसकी उनकी जो प्राइस डिस्क्रिमिनेशन के पीछे जो है उनकी प्रोडक्शन कास्ट और उनका रेवेन्यू और उनका प्रॉफिट मार्जिन जो है ये सब कुछ इन्वॉल्व होता है। सो मार्केट स्ट्रक्चर को समझने से पहले हम ये सब कुछ हमें ये सब कुछ जो है समझना पड़ेगा, यानी कि हम लोग सबसे पहले पहले क्या करेंगे, हम लोग प्रोडक्शन कॉस्ट, प्रोडक्शन को देखेंगे, प्रोडक्शन कॉस्ट, फिर रेवेन्यू और प्रॉफिट, इनको हम लोग देखेंगे, ठीक है। एक एग्जाम्पल से शुरू कर लेते हैं, ठीक है, मान लीजिए कि यू आर रनिंग अ लेमनेड स्टैंड, ठीक है, अब इस बिजनेस में आपको कॉस्ट, रेवेन्यू एंड प्रॉफिट को अंडरस्टैंड करना है, दैट विल हेल्प यू टू मेक डिसीजंस अबाउट प्राइसिंग, प्रोडक्शन एंड वेदर योर बिजनेस इज डूइंग वेल और नॉट। आप नुकसान तो नहीं कर रहे, अगर आप फायदा कर रहे हैं तो क्या वो कम फायदा तो नहीं है आपका, वगैरह वगैरह। सो नाउ आपके पास तीन सिनेरियोज हैं, ठीक है जी, पहला सिनेरियो है आपके पास शॉर्ट रन, दूसरा है आपके पास लॉन्ग रन, और तीसरा है आपके पास लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न। ये सब कुछ मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है जी, आपने इन तीनों इसमें जो है क्या करना है, देखना है अपने सारी सारी प्रोडक्शन को। सो आपके पास जो पहला होगा वो क्या होगा, आपके पास शॉर्ट रन होगा, ठीक है, दूसरा आपके पास लॉन्ग रन होगा, और थर्ड जो है आपके पास लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न्स। नाउ डिमिनिशिंग घटना हम लोग पहले देख चुके हैं, ठीक है जी, शॉर्ट रन रेफर्स टू द प्रेजेंट, वेदर यू can't where you can't change everything instantly, okay? Long run जो है उसमें आप लोग क्या करेंगे, उसमें आप लोग ज्यादा प्लानिंग से चल रहे हो, शॉर्ट रन में बस अभी मौका है और बस अभी करना है, किसी भी तरीके से हम लोगों ने जो है किसी चीज को करना है। जबकि जो लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न्स है, दैट मींस कि इन शॉर्ट रन एडिंग मोर वर्कर्स में इनिशियली बूस्ट द अमाउंट ऑफ लेमिनेट यू कैन मेक, बट इवेंचुअली ईच एडिशनल वर्कर माइट नॉट कंट्रीब्यूट एज मच, ठीक है जी, ये शॉर्ट रन में होगा।
क्यों? क्योंकि जाहिर है आपके पास जगह का भी मसला होगा, आपके पास वो जो आपने डिफरेंट किस्म की जो टूल्स आपके पास यूज होते हैं वो भी आपके पास वो नहीं होंगे। अब हम लोग क्या देख लेते हैं कि जी शॉर्ट रन वर्सेस लॉन्ग रन को देखते हैं। शॉर्ट रन में यू कैन चेंज एवरीथिंग, यू कैन नॉट चेंज एवरीथिंग इमीडिएटली। लेट्स से योर लेमिनेट स्टैंड हैज फिक्स्ड स्पेस, जो कि आपके पास लैंड है उसकी, और उसकी जो है आपके पास जो वो लेमन निचोड़ने के लिए, इसको क्या कहते हैं, मैं क्या देता हूँ, लेमन स्क्वीजर, ठीक है जी। लेमन स्क्वीजर जो है आपके पास, वो भी आपके पास लिमिटेड होंगे, ठीक है जी। ये आपका कैपिटल हो गया, लैंड आपका क्या हो गया, फिक्स्ड स्पेस जो है वो आपकी लैंड हो गई, और कैपिटल आपका क्या हो गया, जो कि आपने इनिशियल इन्वेस्टमेंट करनी है, आपने जाहिर है उसमें ग्लास स्पेस भी होंगे, उसमें और सामान भी होगा, लाइक फॉर एग्जांपल आपके पास जो स्क्वीजर्स हैं वो भी आपके उसमें होंगे। सो यू कैन हाउएवर चेंज द नंबर ऑफ द पीपल, जो कि हम लोग क्या कर लेते हैं, लेबर जो है आपकी, हम लोग उसको बढ़ा सकते हैं। सो शॉर्ट रन में आप ना तो लैंड बढ़ा सकते हैं, ना कैपिटल बढ़ा सकते हैं, बल्कि आप सिर्फ और सिर्फ क्या करेंगे, आप लेबर जो है वो आप बढ़ा देंगे, ठीक। ये आपके पास क्या होगा, शॉर्ट रन सिनेरियो होगा, अपनी प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए और अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने के लिए, ठीक। लॉन्ग रन में आपके पास क्या होगा, यू कैन मेक बिगर डिसीजन, लाइक फॉर एग्जाम्पल यू माइट चेंज द, यू माइट प्लान टू एक्सपेंड योर स्टैंड, ठीक है जी, या आप अपनी जगह चेंज कर लेते हैं, ठीक है जी, या आप मजीद इक्विपमेंट्स जो हैं, स्क्वीजर्स हो गए, बाल्टियाँ हो गई, डिफरेंट और चीज़ें हो गई, उनको आप चेंज कर सकते हैं। ये आपके पास लॉन्ग रन में इसका सिनेरियो होगा। अब हम लोग आ जाते हैं लॉ ऑफ डिमिनिशिंग मार्जिनल, लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न्स जो होता है उसके ऊपर हम लोग आ जाते हैं, ठीक है जी। अब लेट्स से यू हैव अ स्मॉल टीम मेकिंग लेमिनेट, ठीक है जी। इनिशियली जो हर एक नया मेंबर आप लोग इंक्रीज करते हैं अपनी जो लेमनेड प्रोडक्शन में, जो जिसको हम लोग मार्जिनल प्रोडक्शन कहते हैं, वो जो है आपके क्या होता है, उससे आपकी मार्जिनल प्रोडक्शन जो है वो इंक्रीज हो रही होती है, ठीक है जी। हाउ एवर इफ यू कीप एडिंग मोर एंड मोर पीपल टू अ स्मॉल स्पेस, एट सम पॉइंट द बेनिफिट फ्रॉम ईच एडिशनल वर्कर स्टार्ट्स टू डिक्रीज, ओके। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कह देता हूँ कि चलिए मैं इसको उस अगले लेक्चर, अगले जो उसका हेडर है उसमें वो मैं करूँ, तो ये हमारे पास क्या होगा, लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न्स होगा, कि जी आप अपना लैंड या लेबर या कैपिटल जो है वो आप बढ़ा रहे हैं, ठीक है, लेकिन उसकी वजह से जो आपका मार्जिनल रिटर्न है वो उस तरीके से नहीं बढ़ रहा जिस तरीके से आपके अखराजात बढ़ रहे हैं, ठीक है। ये आपके पास क्या है, लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न्स हो गया, डिमिनिश कम होना, आपके रिटर्न्स जो है वो कम हो रहे हैं, ठीक है जी। आपका जो प्रोडक्शन है वो आपको उस तरीके से वो नहीं आ रही आपकी उसमें। अब हमारे पास क्या है, कॉस्ट एंड प्रोडक्शन की बात अगर हम लोग कर रहे हैं, टोटल प्रोडक्ट जो है आपके पास, दिस इज सिंपली द टोटल अमाउंट ऑफ, फॉर एग्जाम्पल लेमनेड जो कि आप बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप एक दिन में 100 कप ऑफ लेमनेड बनाते हैं, ठीक है जी, और यानी कि टोटल प्रोडक्ट जो है आपका वो 100 कप हो गया, ठीक है जी, और आपके पास टोटल जो बंदे हैं या टोटल आपने की जो टीम है वो 5 बंदों की है, हर एक बंदा जो है वो 20 कप्स पर डे जो है वो क्या कर रहा है, बना रहा है। आपने छठा बंदा रख लिया, हायर कर लिया, ओके। अब जब आपने छठा बंदा रख दिया तो आपकी जो टोटल प्रोडक्शन है वो 100 से बढ़कर 110 हो गई, ठीक है। लेकिन जो आपकी एवरेज प्रोडक्शन थी या जो आपकी मार्जिनल प्रोडक्शन है वो क्या है, कि जी बंदे पहले जब 5 थे उस वक्त 100 कप बन रहे थे, अब 6 हो गए हैं तो अभी 110 हो गए हैं। आपके पास इंक्रीमेंट क्या लगा है, 10 कप्स का लगा है, लेकिन आपको एक बंदा जो है एक्स्ट्रा यहां से देना पड़ रहा है। आपको जो है, जो आपका 10 छठा वर्कर है वो क्या कर रहा है, वो 10 कप्स की आपको डेली एवरेज दे रहा है, ठीक है जी। एवरेज अमाउंट ऑफ द लेमिनेट जो कि हर आपके पास जो वर्कर बनाता है वो, पहले जब 5 थे तो 100 बन रहे थे, ठीक है, यानी कि हर एक बंदा जो है वो 20 कप बना रहा था, और अब जो है जब आपने छठा बंदा रख दिया तो होना तो ये चाहिए था कि वो मिनिमम 120 होते, लेकिन वो 120 से कम है, वो 110 है। यहाँ पे आपका क्या है, आपका डिमिनिशिंग मार्जिनल रिटर्न हुआ है आपका, ठीक है। रेवेन्यू की अगर बात की जाए, टोटल रेवेन्यू जो कि आपने क्या करना है, यहाँ पे आपके पास ये रेवेन्यू हो गया, प्रोडक्शन की हम लोगों ने बात कर ली, ठीक है जी, उसके बाद हम लोगों ने कॉस्ट कॉस्ट की भी बात की थी, ठीक है जी, और अब हम लोग रेवेन्यू की बात करते हैं कि ये रेवेन्यू क्या, टोटल रेवेन्यू जो है हमारे पास, ये हमारे पास टोटल मनी जो कि आप अर्न करते हैं फ्रॉम सेलिंग ऑल योर लेमनेड, ओके। फॉर एग्जाम्पल यू सेल कप ऑफ लेमनेड एट 50 रुपीज, ठीक है, यू सेल 100 कप्स, टोटल जो आपकी होगी वो क्या होगा, 100 मल्टीप्लाइड बाय 50 इज इक्वल टू कितना हो जाएगा आपके पास, 5,000 हो जाएगा। ये आपका क्या है, ये आपका रेवेन्यू है जो कि आपने जनरेट किया है, ठीक
ठीक है। मार्जिनल रेवेन्यू हमारे पास जो होगा वो क्या है, इसमें मार्जिनल रेवेन्यू जो है हमारा वो है कि दिस इज द एक्स्ट्रा मनी यू अर्न फ्रॉम सेलिंग वन मोर कप ऑफ द लेमिनेट, ठीक है जी। फॉर एग्जाम्पल आपने, आपके पास 10 कस्टमर्स आए, ठीक है जी, और आपने उनको 10 लेमनेड के ग्लासेस जो हैं वो आपने दिए, जिससे आपको क्या हुआ, आपको 500 रुपीज़ जो है वो आपको अर्न हुए, ठीक है जी। अब आपके पास वो 10 बंदे जो हैं वो बैठे हुए हैं, एक और 11वां बंदा आ गया, तो आपने उसको भी बना के दिया, तो फिर आपको 50 रुपीज़ जो है और मज़ीद इजाफा हुआ। सो बेसिकली मार्जिनल रेवेन्यू ये है कि जी आपका हर एडिशनल या एक्स्ट्रा मनी जो आप अर्न करते हैं फ्रॉम वन मोर कप ऑफ लेमनेड, उसको हम लोग क्या कहेंगे, उसको हम लोग कहेंगे ये हमारे पास मार्जिनल रेवेन्यू है। ठीक इसी तरीके से आपका जो एवरेज रेवेन्यू होता है, एवरेज रेवेन्यू जो होता है वो ये होता है कि द एवरेज अमाउंट ऑफ द मनी यू अर्न पर कप ऑफ द लेमनेड। अब फॉर एग्जाम्पल आपने, आप 50 रुपीज पे बेच रहे हैं, ठीक है जी, और गर्मियों का सीजन आ गया, फॉर एग्जाम्पल सख्त गर्मी हो गई, सो आप क्या कर देते हैं कि जी आपने सुबह के 9 बजे से लेकर और 12 बजे तक जो है वो आपने बेचा है, फॉर एग्जाम्पल मैं कह देता हूँ कि जी आपने 60 रुपीज़ पर कप जो है वो आपने बेचा है, ठीक है। अब 12 बजे गर्मी बहुत हो गई है, सो आपको पता है कि यार डिमांड ज़्यादा होगी, सो डिमांड जब ज़्यादा होगी तो हमें ये भी पता है कि जी हम लोग प्राइस ज़्यादा कर सकते हैं, तो हम लोग सप्लाई ज़्यादा करते हैं और प्राइस भी सामने ज़्यादा करते हैं। जब प्राइस हम लोग ज़्यादा करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं कि 12 बजे से लेकर 3 बजे तक हम लोग 70 रुपीज़ या 80 रुपीज़ पर कप जो है हम लोग बेचना शुरू कर देते हैं। अब हम लोगों ने दिन के 100 कप बनाने हैं, 100 कप में हमारे पास जो 30 कप हैं वो हमारे पास 60 रुपीज़ पर बिके हैं, बकाया जो आपके 40 कप्स हैं या 50 कप जो हैं वो आपके गर्मी का टाइम था तो वो आपके 80 के ऊपर बिके हैं, और उसके बाद आपके जो बाकी के जो 20 कप हैं चूँकि शाम का टाइम था तो आपने उनको 50 रुपीज़ पर जो है वो बेचा है, ओके। क्योंकि आप कह रहे थे कि यार चलो खैर है मैं इधर से मार्जिन अपना कम कर लेता हूँ, लेकिन मैं क्या करूँगा, क्योंकि जाहिर है आपने 3 बजे तक जो 50 कप बेचे हैं उसमें तो आपने अच्छा खासा मार्जिन कमा लिया। सो अब एवरेज की अगर हम लोग बात करें तो एवरेज क्या होगा उसका, 30 क्रॉस 60 प्लस आपके पास 50 क्रॉस 80 प्लस आपके पास 20 क्रॉस 50 आ जाएगा। इसको आप लोग आपस में इसकी एडिशन करके और इसको आप 100 पर जब आप डिवाइड करेंगे, सो मैं इसको कर लेता हूँ, सो ये हमारे पास आ जाएगा 6800 डिवाइडेड बाय 100 इज इक्वल टू 68। सो आपको जो एवरेज रेट मिला है वो आपको क्या मिला है, 68 रुपीज पर कप के हिसाब से आपको मिला है। ये आपका क्या होगा, ये आपका एवरेज रेवेन्यू होगा आपका, ठीक है जी। अब हम लोग प्रॉफिट की बात कर लेते हैं जो हमारे पास आखिरी उसका वो है। प्रॉफिट हमारे पास क्या है, इकोनॉमिक प्रॉफिट जो है कंसीडर बोथ एक्सप्लिसिट कॉस्ट या जो हमारे पास द मनी पेड फॉर लेमन और शुगर जो है वो, एंड इम्प्लिसिट कॉस्ट जिसको हम लोग अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी हम लोग कहते हैं। लेट्स से यू कुड वर्क एट लोकल स्टोर फॉर 50 या 5000 रुपीज अ डे, ठीक है जी, बट यू डिसाइड टू रन द लेमनेड स्टैंड, योर इकोनॉमिक प्रॉफिट जो होगा वो आपके पास क्या होगा, टोटल रेवेन्यू होगा, ठीक है, माइनस एक्सप्लिसिट कॉस्ट जो है आपका वो हो जाएगा, और आपका जो इम्प्लिसिट कॉस्ट है आपकी जो कि आप पहले 50 रुपये का या 5000 रुपये या 1000 रुपये कमा रहे थे वो भी आप उसमें से माइनस कर लोगे, ठीक है। सो ये आपका क्या होगा, ये आपका प्रॉफिट होगा। सो प्रॉफिट आप कैसे करोगे, प्रॉफिट जो होगा वो होगा आपके पास एक्सप्लिसिट कॉस्ट यानी कि जो आपका लैंड लेबर और कैपिटल का जो आपका खर्चा है वो, माइनस जो आप पहले कमा रहे थे, ठीक है जी, उसको हम लोग अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कहते हैं या उसको हम लोग इम्प्लिसिट कॉस्ट या अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जो है हम लोग उसको कहते हैं, उसको आप लोग उसमें से क्या कर लोगे, माइनस कर लोगे, तो आपको क्या प्रॉफिट मिल जाएगा कि जी पहले मैं फॉर एग्जांपल 1000 रुपये दिहाड़ी में ये कमा रहा था, ठीक है जी, उसके बाद मैंने अपना कारोबार जब शुरू किया तो ये मेरा टोटल खर्चा है, ठीक है जी, ये मेरी पिछली आमदनी है, ठीक है जी, इनको मैं माइनस कर लूँगा तो अभी जो है मैं ये कमा रहा हूँ उससे इतना ज़्यादा कमा रहा हूँ, ये मेरा प्रॉफिट है बेसिकली। सो अब तक हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने अभी तक 3 चीज़ों को देखा है, ठीक है जी, ये 4 चीज़ों को देखा है। एक तो हम लोगों ने देखा है प्रोडक्शन को, ठीक है जी, कि आपकी प्रोडक्शन कितनी है, आप दिन का कितना प्रोड्यूस कर रहे हैं। दूसरा आपके पास जो आपकी कॉस्ट है आपकी डिफरेंट उनके ऊपर
वो क्या आएगी, किस किस्म की आएगी, फिर कॉस्ट में आप लोगों ने देखा कि जी शॉर्ट रन पे के ऊपर आपको कॉस्ट किस तरीके से आती है और आप उससे किस तरीके से अपना जो प्रोडक्शन है बढ़ा सकते हैं, ठीक है जी, लॉन्ग रन में आपके पास कितना आता है। फिर उसमें हम लोगों ने इन दोनों को मिला के, एक तो हम लोगों ने शॉर्ट रन देखा था, दूसरा हम लोगों ने लॉन्ग रन देखा था, और तीसरा हम लोगों ने उसमें देखा था लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न्स देखा था, ठीक है, ये तीन चीज़ें हम लोगों ने देखी थी। उसके बाद हम लोगों ने देखा था कि जी आपका रेवेन्यू क्या होता है, ठीक है, फिर रेवेन्यू में हम लोगों ने देखा था उसको कि जी आपका टोटल रेवेन्यू जो है आपका वो क्या होता है, ठीक है जी, कॉस्ट में हम लोगों ने टोटल कॉस्ट को देखा था, ये टीसी और टीआर में इसे लिख रहा हूँ क्योंकि जो हमारा इससे अगला टॉपिक होगा उसमें ये चीज़ हमें ज़रूरत पड़ेगी, और उसके ऊपर फिर हम लोग फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जिसको हम लोग कहते हैं, ठीक है जी, और प्रोडक्शन इक्विलिब्रियम भी हम लोग उसको कह सकते हैं। सो बहरहाल उसमें ये चीज बहुत ज्यादा अहम है, मैं उसमें हम लोग ये चीज इस्तेमाल करेंगे। सो हम लोगों ने टी आर देखा था उसमें, ठीक है, इसी तरीके से हम लोगों ने मार्जिनल रेवेन्यू भी देखा था, एम आर भी देखा था, हम लोगों ने एवरेज रेवेन्यू भी देखा था, हम लोगों ने मार्जिनल कॉस्ट भी देखी थी, कॉस्ट के उस पर हम लोगों ने एवरेज कॉस्ट भी देखी थी उसमें, ठीक है जी, ये तो हो गए। उसके बाद हम लोगों का जो प्रॉफिट है, ठीक है जी, प्रॉफिट में हम लोगों ने देखा था कि जी प्रॉफिट हमारे पास जो होता है वो क्या होता है, प्रॉफिट हमारे पास होता है, प्रॉफिट हमारे पास होता है जो हमारा टोटल रेवेन्यू है, ठीक है, उससे हम लोग माइनस कर लेते हैं जो आपकी एक्सप्लिसिट कॉस्ट है, ठीक है जी, आपकी जो कॉस्ट्स हैं, ठीक है, वो जो कि आपके पास क्या होता है आपका टीसी और टीआर, मैं इसको कह सकता हूँ बल्कि टीआर नहीं, टीआर तो टीआर माइनस टीसी जो होता है आपके पास, ये आपके पास क्या आ जाता है, ये आपका प्रॉफिट आ जाता है। अब आपका जो टीसी है उसमें दो किस्म की कॉस्ट होती है, एक आपकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होती है, ठीक है जी, और दूसरी होती है आपकी एक्सप्लिसिट कॉस्ट, एक्सप्लिसिट कॉस्ट होती है, या जिसको मैं फिक्स्ड कॉस्ट भी कहता हूँ, ठीक है जी, ये दोनों जो हैं आपके पास उधर आ जाते हैं। सो अपने अगले लेक्चर में हम लोग फिर अब कॉम्पिटिशन्स पर जाएंगे, ठीक है जी, डिफरेंट मार्केट स्ट्रक्चर्स जो हैं आपके पास उनको हम लोग देखेंगे कि जी हमारे पास जो परफेक्ट कॉम्पिटिशन होता है वो किस तरीके का होता है, इसी तरीके से हमारे पास मोनोपोली क्या होती है, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन क्या होता है, और हम लोग देखेंगे कि जी हमारे पास ओलिगोपली जो है वो क्या होता है, ये इन चार को हम लोग देखेंगे कि जी ये किस तरीके से और किन किन एम्बिट्स में हमारे पास काम कर रहे हैं। सो तब तक के लिए इतना ही, अपने अगले लेक्चर में इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे।